तेज धूप थी और अचानक मेरा पर एक जोर की चीख सुनाई दी। छोटा सा पेलो चौंक गया। ये आवाज कहाँ से आई? पीलो ने इधर उधर देखा। एक खूबसूरत चिड़िया जमीन पर बैठी थी। उसका एक पर जख्मी था और वो उड़ नहीं पा रही थी। पीलो फौरन उसके पास गया। आप ठीक हैं? चिड़िया ने कमजोर आवाज में कहा। मेरा पर कोई ले गया, इसके बगैर मैं उड़ नहीं सकती। पेलो हैरान हुआ। किसने लिया? चिड़िया ने डरते हुए कहा। जंगल के किनारे एक पुराना दरख्त है, वहाँ कोई छुपा है। पेलो ने फौरन कहा, मैं आपकी मदद करूंगा। वो जंगल की तरफ भागा। दरख्त लंबे और खामोश खड़े थे। हुआ हल्की सी चल रही थी, लेकिन माहौल अजीब सा लग रहा था। अचानक उसे जमीन प्रचमक नजर आई। यहीं पर होगा। लेकिन जैसे ही वो करीब गया, दरख्त के पीछे से एक आवाज आई, रख जाओ। पेलो रख गया। आहिस्ता आहिस्ता एक शरारती बंदर बाहर आया। उसके हाथ में वही पर था। बंदर हंसा। ये अब मेरा है। पेलो ने कहा, ये तुम्हारा नहीं, वो चिड़िया जख्मी है। बंदर ने मजाक उड़ाया। तो क्या हुआ? मुझे तो ये चमकता हुआ खिलौना पसंद है। पेलो परेशान हो गया। अब क्या करूं? अचानक उसे एक ख्याल आया। पेलो बोला, अगर तुम ये पर मुझे दे दो तो मैं तुम्हें उससे भी ज्यादा चमकती चीज दिखाऊंगा। बंदर की आंखें चमक उठी। सच? कहां? पेलो ने आसमान की तरफ इशारा किया। देखो, सूरज की रोशनी में पानी चमक रहा है। बंदर ने ऊपर देखा। उसी लम्हे पेलो ने तेजी से सुनहरी पर छीन लिया। बंदर को समझ आ गई, अरे तुमने मुझे बेवकूफ बनाया। वो गुस्से में पेलो के पीछे भागा। पेलो तेजी से दौड़ने लगा। दिल जोर जोर से धड़क रहा था। आखिरकार वो वापस चिड़िया के पास पहुंच गया। पेलो ने फौरन पर उसे दे दिया। जैसे ही चिड़िया ने पर लगाया, वो चमकने लगी। वो खुशी से आसमान में उड़ गई। इसी वक्त बंदर भी वहां पहुंच गया, लेकिन अब बहुत देर हो चुकी थी। चिड़िया ने पेलो का शुक्रिया अदा किया। तुम बहुत बहादुर और समझदार हो। बंदर शर्मिंदा हो गया। मुझे माफ कर दो, मैंने गलत किया। पेलो मुस्कुराया। कोई बात नहीं, लेकिन दूसरों की चीज नहीं लेनी चाहिए। बंदर ने वादा किया, अब मैं कभी ऐसा नहीं करूंगा। पेलो खुशी खुशी घर वापस आया। आमी ने उसे गले लगा लिया। तुमने आज बहुत अच्छा काम किया। पेलो मुस्कुराया। आमी, आज मैंने सीखा कि हिम्मत और अक्ल से हर मुश्किल हल हो सकती है। सबक, दूसरों की मदद करना और अक्ल से काम लेना ही असल बहादुरी है।